वक्त आ गया है अंदर जाकर अपना जलवा दिखाने का। चलो चलो अंदर चले। इतनी दूर आकर वापस मुड़ने का सोचना भी मत। हाँ मुझे पता है, ठीक है। नीचे के लेवल्स में सिर्फ छोटे मोटे मॉन्स्टर्स हैं। कहते हैं ज्यादातर एडवेंचरर्स 10th और 15th फ्लोर के बीच एक्सप्लोर करके पैसा कमाते हैं। सुना है उन लेवल्स पर खजाना भी मिल सकता है। फिर तो उनके पहले के फ्लोर्स हमारे किसी काम के नहीं। चलो जल्दी से नीचे जाते हैं। बैठ जाओ।